कैसे पूछूं, आप उसको बेटरली एक्सप्लेन कर सकते हो, आर यू कंसिडर योर सेल्फ एज एसेट और लाइबिलिटी इन इकोनॉमिक टर्म? डू यू नो द आंसर? नो, क्लास नहीं लगाई, अब देखो क्लास नहीं लगाई। मैंने कहा ऑलमोस्ट डेली हो रहा है ये क्वेश्चन, पहले भी हो चुका है नाइन्थ में, उस दिन भी हुआ। तो यू आर द एसेट, एसेट मीन्स द पर्सन विच इज अ प्रोडक्टिव फॉर कंट्री, प्रोडक्टिव इन द सेंस द पर्सन इट विल बी केपेबल फॉर अ प्रोडक्शन इन सोसाइटी इन कंट्री इन फ्यूचर। रीजा अभी कुछ इनकम अर्न नहीं कर रही है, आफ्टर सम स्पैन ऑफ टाइम शी विल एबल टू अर्न अ इनकम बिकॉज शी इज द मेंटली फिजिकली एंड सोशली वेल बीइंग इंडिविजुअल। स्ट्रांग है, हर जगह से फिजिकली भी स्ट्रांग है, मेंटली भी स्टेबल है, सोशली भी साउंड है। सो इट विल बी एज इट इज द एसेट ऑफ द कंट्री। रीजा लोच, आर यू कंसिडर योर सेल्फ एज अ एसेट? लाइबिलिटी मीन्स अ बर्डन। रीजा क्लियर? सो टिल देयर एनी क्वेश्चंस? सिट डाउन। टिल इकोनॉमिक एक्टिविटीज, वन क्वेश्चन आस्क अबाउट द धीरेन। यस, रिपीट, they are still as assets because they are displaced, migrated from India towards a foreign country for a shorter period of time, not for a permanent basis. वो पक्का छोड़ के नहीं यहाँ से चले गया, it's also linked with their families at the back, उनकी families यहीं पर है, they are still as assets. हमने इसी को कहा था GNP, gross national product, it includes the income earned from the within a country, कंट्री के अंदर जो अलग अलग काम किए जा रहे हैं उससे इनकम जो आती है, प्लस नेट इनकम विच इज अर्नड बाय द पर्सन फ्रॉम अब्रॉड, बाहर से जो इनकम अर्न हो रही है, दैट इज नोन एज ए जीएनपी, द नेशनल इनकम। एंड जीडीपी स्टैंड्स फॉर, यस जीडीपी रेजा, सॉरी रेणुका, जीडीपी स्टैंड्स फॉर एट द बिगिनिंग ऑफ अ चैप्टर वी डिस्कस्ड, यस और नो? जीडीपी ये कह रहे नहीं पढ़ाए, जीडीपी, वेरी गुड, गवर्नमेंट हा, पी पेन, डी डॉल, जी गुड, आप ठीक है? इफ देयर इज सम प्रॉब्लम टू सीइंग द मैटर, यस, व्हाट इज स्टैंड्स फॉर जीडीपी? दिव्यांशी, यस, after my query they will be as a sort of solve a solution of a Dhiren's query. Yes, bolo. Haan, wahi kaha usne, Dhiren ne bhi wahi kaha. Yes, answer, GDP stands for, Divyanshi. Next, Vanshika. Next, Divya. Next, Kamanur Singh. Next, Sahil. Then you. Nobody. शुरू में किया था इसे, ऑनलाइन वालों से सुनवाए। जशन विल आंसर, जशन, जशन दीप कार, जशन दीप कार, आर यू देयर? यस सर। देन आंसर इट, व्हाट इज स्टैंड्स फॉर द जीडीपी? Another good answer. Dhiren? Gross domestic product. वो चीज जो याद नहीं रहती उसको लिखा जा सकता है, क्योंकि ये याद ही नहीं हो रही है, तीन बार हो गया हमसे याद ही नहीं हो रहा। Why not we have to note down at least the abbreviation, not the more than, just only the abbreviation जो याद ही नहीं हो रही है। GDP stands for the gross domestic product. Gross domestic product. And GNP stands for the gross national product. Gross national product. GDP has calculated all those activities which are done within the boundaries of a country. Domestic means within the boundaries, within the borders of India, whatever the activities are there. Agriculture, industries, mining, forestry, fishing, dairy farming, services, banking, insurance, all such activities which occurred within the boundaries of a country is known as GDP. Their value is a GDP. When the income earned from the abroad also included with the GDP is known as a GNP, gross national product.
gross national product. Now the Nitya and Dhirin's query, tertiary sector. Tertiary sector is known as the service sector, which has basically provides the two categories of the services, basic services, which has required for growth of human resource. You all are the human resource, including Surinder Singh. So our growth required health. It is based upon a health. Health is a service. Agar koi person theek hi nahi hoga to padega kya? Kaam kya karega? It can't produce. It can't given their 100%. Their efficiency, it will be effect if the person is not healthy. Healthy in the sense of a physically, mentally and a socially well-being. Clear? Jo bimar hai, wo production mein contribute nahi kar sakta. For example, mentally retarded individuals, they are the asset liability. You are the asset, Reza. Asset, A-S-S-E-T-S, assets. So basic services, which are required for the growth of human resource, health, education, availability of water, which is very necessary for the survival. Okay? Second category of the services are infrastructural services. Infrastructural services. Such services which are required for economic development. Country mein economic development ho sake. The development of an economy, it can be as a based upon a infrastructural services. Means of transport. Agar means of transport honge, then the industries, it will be grow in a certain way. Because a raw material, movement of a raw material after the finished goods, these are exported towards the ports for which the means of transport required. Roads, railways, airways, waterways. So means of transport is the infrastructural services. Seeking banks. Banks are lending a money for a growth in agriculture and industries. Loans dete hain, usse growth hoti hai. So these are affect the economy, economic development. Agar industries loan lengi, usse industries jo lagai jayengi, such industries will provide a job opportunities. Theek hai na? The workers, it will not move towards abroad. Agar unhe jobs yahi di jaye. Banking, insurance. Insurance giving as a securities. Securities in society. Securities in society. Insurance. Third, fourth, marketing. If the product is manufactured in industries, not selling in market, if the industrialist entrepreneurs not getting the profits, then why they will invest the money? Wo profits ke liye kaam karte hain. Markets is desirable. It is a part of infrastructural services. Marketing. Then next is the telecommunication services, which gives us the information regarding the world. Telecommunication services, the mobile services. Telecommunication services, clear? Banking, insurance, marketing, all these are the infrastructural services. Till there, any doubts? Yes, Divya? Tertiary services, tertiary sector ke andar do category ki services hoti hain. Ek hoti hai basic aur dusri infrastructural. So, dono same. Theek hai? Tertiary sector ka part hai infrastructure. Infrastructural services. Any other? Yes. Gross means total, in totality. In totality, jo bhi production ho rahi hai country ke andar, agriculture se ho rahi hai, uske baad wahi agriculture product industry mein use ho raha hai, us product ko use karne ke liye jo services required hai. Means jo bhi activities country ke andar ho rahi hai, jisse income earn ho rahi hai, generate ho rahi hai. Theek hai na? Wages mil rahi hai, logon ko salaries mil rahi hai. Un sab ki jo final value hai, uska sum value is a GDP. Some value of all the different number of activities done by the people for earning of their livelihoods is included under GDP. Domestic means country ke beech mein, national means jab bahar se bhi income ko earn include kar liya jata hai, usko national income kehte hain. Theek hai? Haan ji. Industries mein raw material ko leke kuch saman banaya ja raha hai. Tertiary sector services de raha hai, saman produce nahi kar raha hai. It doesn't produce the goods. Only goods are produced in primary and secondary. Sari economic hai. Kyunki sabse income generate ho rahi hai. Jo a person which has doing the work in a bank or an insurance agent, they are also earning the money. Theek hai? Unke targets set kiye hote, itne accounts agar aapne open kar diye banks mein, to aapko paisa milega. To income to earn ho rahi hai. Aise farmer which has producing the crops, uske baad jab wo crop ko bech raha hai, usko income milti hai. Industrialist selling their products in a market, ready-made garments. अब कपड़ा बिकेगा तो पैसा मिलेगा, वो पैसा उसकी इनकम है. That income, it will be distributed among the workers.
इनकम तो जनरेट हो रही है, जो भी एक्टिविटी इनकम जनरेट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ऑल दीज आर इकोनॉमिक एक्टिविटीज. वो नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज लाइक योर मदर्स प्रिपेयरिंग फूड फॉर यू, आप पे करते हो उनको, नहीं देते ना, इट्स अ नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी. वंशिका, वंशिका टॉट बाय हर ब्रदर हार्दिक नागपाल, अब उसने कुछ इसको मैथ्स का सम सॉल्व करके दिया, अगर वही मैथ्स का सम ये ट्यूटर से सीखेगी, कहीं ट्यूशन पे लेगी, वो ट्यूशन वाला क्या करेगा, इसको इससे 500-1000 रुपीस चार्ज करेगा. इट्स अ इकोनॉमिक एक्टिविटी जब वो ट्यूशन प्राइवेट क्लासेस दे रहा है. अब हार्दिक ने जो पढ़ाया उसके लिए कोई पैसा नहीं दिया, ठीक है ना, इट्स अ नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी. रेजा लोच डूइंग द वर्क इन अ किचन गार्डनिंग, घर में किचन गार्डनिंग सबके होती है, तो अपने घर में जो पॉटर्स का काम करने वाला जो है इंडिविजुअल काम करता है उसके लिए कोई पैसा नहीं दिया जाता. वो वेजिटेबल जो प्रोड्यूस की जा रही है फैमिली में यूज हो रही है, ना कि उसको मार्केट में बेचने जाया जाए, ठीक है ना. बट उसी के कंपैरेटिवली अगर वो प्रोडक्ट मार्केट में बिकने के लिए जाएगा, इट विल बी इकोनॉमिक एक्टिविटी. फार्मर प्रोड्यूसिंग द वेजिटेबल्स फॉर सेलिंग, एनी अदर. आप किसके लिए, आप पेरेंट्स के लिए जो हेल्प करते हैं वो नॉन इकोनॉमिक है, उसमें इनकम नहीं जनरेट हो रही. जहां इनकम जनरेट नहीं हो रही, दीज आर नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज, ठीक है ना. आप घर में काम करवाते हो वो नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी है, पर उसके कंपैरेटिवली व्हेन मेड एज डूइंग द वर्क इन योर हाउस, दिस इज इकोनॉमिक एक्टिविटी, क्योंकि वो चार्ज कर रही है. एक एग्जाम्पल है जैसे मदर्स प्रिपेयरिंग फूड फॉर यू, उसके लिए पेमेंट नहीं है, बट शेफ विच आर प्रिपेयरिंग फूड इन होटल्स एंड रेस्टोरेंट्स, दे आर अर्निंग द सैलरीज, इट्स अ पार्ट ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटी, ठीक है ना. जहां इनकम जनरेट हो रही है वो इकोनॉमिक है, जहां नहीं हो रही वो नॉन इकोनॉमिक है, उसका इकोनॉमी में कॉन्ट्रीब्यूशन नहीं होता. डाउट क्लियर है, चले आगे. नाउ नेक्स्ट टॉपिक इज आ, टिल देयर एनी डाउट्स रेजा, अभी तक कोई डाउट फिर हम आगे बढ़ेंगे. है रेजा लोच, से यस और नो, नो लाउडर, नो, ओके चलो बाद में पूछते हैं. लेट्स वी कंटिन्यू. फैक्टर्स अफेक्टिंग टू इंप्रूव क्वालिटी ऑफ ह्यूमन रिसोर्स. अब जब हम सब ह्यूमन रिसोर्स है, हमारी क्वालिटीज को कैसे इंप्रूव किया जा सकता है, तो व्हाट आर द फैक्टर्स विच आर हेल्पफुल फॉर टू इंप्रूव क्वालिटी ऑफ ह्यूमन रिसोर्स. उसको क्या करेंगे उसके लिए वो आगे बढ़े, क्या करेंगे. हार्डवर्क तो सारे ही होते हैं, हार्डवर्क से नो क्या कहेंगे उसको. स्किल डेवलपमेंट, पहले एक पर्सन कंस्ट्रक्शन वर्कर था, उसकी अर्निंग्स 400-500 रुपीस डेली थी. आज उसका एक डिप्लोमा हो गया, 10th पास था, डिप्लोमा हो गया, उसने एक डिग्री कर ली है, डिग्री के बाद उसकी सैलरी 2000 हो जाएगी. व्हेन अ पर्सन सेम काइंड ऑफ अ वर्कर व्हेन इट विल कंप्लीट देयर सिविल इंजीनियरिंग, डिप्लोमा कर लेता है, डिग्री कर लेता है, उसकी सैलरी बढ़ जाएगी क्योंकि उसने स्किल सीख ली है, ठीक है ना. फर्स्ट फैक्टर इज अ स्किल डेवलपमेंट. थैंक यू दिव्यांशी, अच्छी एग्जांपल थी. स्किल डेवलपमेंट स्किल डेवलपमेंट. सेकंड इज अ टेक्नोलॉजी, यूज ऑफ टेक्नोलॉजी, वेरी गुड. टेक्नोलॉजी थर्ड एजुकेशन रेजा है नहीं अदा. अभी एक एग्जाम्पल दी थी अराउंड 5-7 मिनट्स अलियर. एनी अदर फैक्टर विच हैज कॉन्ट्रीब्यूट इन अ ग्रोथ ऑफ ह्यूमन रिसोर्स. रेजा लोच, अगर एजुकेट अ पर्सन इज एजुकेटेड, इट्स अ प्रॉपरली अवेयर, यू आर अवेयर अबाउट योर राइट्स, राइट और रॉन्ग, श्योर, बट आई थिंक नो, यू आर नॉट यूटिलाइजिंग योर राइट टू एक्सप्रेशन. हाँ जी, इंडस्ट्री से रिसोर्सेस नहीं आते, नेचर गिव्स द रिसोर्सेस. सच रिसोर्सेस, नेचुरल रिसोर्सेस आर कन्वर्टेड इनटू द यूजेबल आइटम्स इन अ इंडस्ट्री. आयरन ओर इज अ नेचुरल रिसोर्स, आयरन ओर आप यूज नहीं कर सकते, आयरन ओर को ट्रांसफॉर्म किया जाता है इंडस्ट्रीज में स्टील में. स्टील इज अ मैन्युफैक्चर प्रोडक्ट विच हैज यूज इन अ हाउस ऑफ अ दिव्यांशी. होता है किचन में यूज होते हैं स्टील, पता है क्या है? स्टील इज एन एग्जांपल ऑफ, वेरी गुड, अलॉय मींस व्हाट,
mixture of two or more than two metals is known as a alloy. Vanshika, example. Steel is a alloy. It is formed with a mixture of. Very good. अगर इसको और hardening देनी है, hard करना है, उसमें chromium mix कर दिया जाता है. So when two or more than two metals are mixed are alloy. आपको कैसे आया? आपको education से आया. Knowledge, awareness है आपके अंदर. क्योंकि education नहीं दी आपको. Fourth factor is health. Now we will elaborate the. First is a skill development. Skill development. बस इतना ही ज्यादा लिखेंगे. Skill development. Skill refers to. Yes, Pranay. Yes, Jashin. So physical development नहीं हो सकती क्या? Repeat it. So physical development. Physical development हो रही है ना? When you entered in a school education in a age of a 4 years, 3 years in nursery, तब आपकी physical growth कितनी थी? आज आप कितने taller हो चुके हैं, लंबे हो चुके हैं? ये physical growth ही हो रही है. आपकी mental growth हुई है, उस time आपकी knowledge कितनी थी? Intellectual growth हुई है. आज के comparatively. When you are spending as a 12 years in a school education, am I correct, Vanshika Nagpal? You spend the 12 years in a school education, so your mental level, mental horizon improve. As compared to a nursery kid. So, वो improvement ही हो रही है, development हुई है आपकी. It's due to the education. Yes, Pranay. So, skill development. A skilled worker is one who has proper training. मैंने कहा पहले construction worker के पास skill नहीं थी, उसकी earnings कम थी. Jobs उसको irregular मिलती थी, कभी नहीं मिलती थी. When a person has completing their education, professional degrees, the person is capable to earn as a good salaries. A skilled worker is one who has proper training and education to work in particular field. Training and education increases productivity of workers. Skill development ensures regularity in jobs, and it helps workers to use technology. One example is there, one mechanic is there, then another is a mechanical engineer is there. Mechanic as a illiterate person, mechanical engineer as a professionally qualified engineer. ठीक है? Both are doing as the same work, maintaining the machinery, vehicles. In both of the situations, mechanic has generally earned the irregular jobs. There is no job security. But those companies which are hiring the such mechanical engineer. Yeah! As compared to the mechanical engineer, when it will be hired by the company, it offered the regular nature of a job, permanent nature of a job. ठीक है ना? Irregular jobs नहीं होती, उनकी salaries, it will be as a huge difference as compared to the mechanic. But both are doing as the same work, maintains the machines. हाँ जी. लीगल है,
इलीगल क्या है, उसको आप सर्विसेज चाहिए. आई एम एज अ कॉन्ट्रैक्टर, आई नीड द सर्विसेज ऑफ द इंडिविजुअल्स टू डूइंग द वर्क. मैंने प्रोडक्शन करनी, प्रोडक्शन के लिए मैं खुद तो ना जाऊंगा एज अ कंस्ट्रक्शन वर्कर काम करने के लिए. आई विल हायर द वर्कर्स बिकॉज देयर आर अ लार्ज नंबर ऑफ द वर्कर्स आर अवेलेबल इन आवर कंट्री विच आर अनएम्प्लॉयड ड्यू टू द जॉब अपॉर्चुनिटीज डेफिशिएंसी ऑफ अ जॉब अपॉर्चुनिटीज वर्कर्स आर एक्सप्लॉयटेड इन इकॉनमी. Workers are exploited in economy by low wages. If you are giving them as a low wages, then they are ready to work because other options are not there. Such workers are. ये सही है, अगर वो कुछ skill gain कर लें through which they can earn as a good salaries. But due to their poor economic and a social background. Such students, such individuals, they can't attain the education during their childhood. Ye karan hai, these are still as the poorer. In this chapter, there is a story, as you read earlier, Sakal and a Vilas. Sakal person which are educated, attained the education, professionally qualified and earned as a good salary, which improved their family status. But the Vilas, which remained as a elitist because their father, it was died at an early childhood, it didn't earn the education. So at the end, it spent as a poorest life. When a person has attained the education, it will be as a developed human resource. It will be as a developed when a person gained the education. So second factor which is affecting the human resource is a technology, use of technology. Technology helps to a great extent. Helps to a great extent to convert natural resources into usable items. Technology helps to convert natural resources into usable items. Early men ki baat karte hain, around 20,000 years back. Early men, apes, Adi Manav ki baat. उस टाइम भी सनलाइट अर्थ पे आती थी, उस टाइम भी कोल अवेलेबल था, क्रूड ऑयल अवेलेबल था सरफेस के ऊपर, इनसाइड द सरफेस. बट द अर्ली मैन नॉट अवेयर टू यूज सच रिसोर्सेस फॉर देयर बेनिफिशियल बिकॉज टेक्नोलॉजी वॉज नॉट देयर. हाँ जी, टेक्नोलॉजी नहीं थी, नॉलेज नहीं थी कि उनको कैसे निकाला जाए. हाँ जी, एजुकेशन जैसे इंप्रूव होती गई, स्किल्स पीपल दे स्टार्टेड एज अ डेवलप देयर रिसोर्सेस. टेक्नोलॉजी आई, धीरे धीरे आई. पहले जैसे स्टीम इंजन आया, पहले स्टीम इंजन, इट वॉज इन्वेंटेड बाय द स्टीम इंजन इन्वेंटेड बाय, पढ़ा हुआ है आपने साइंस में, पढ़ा हुआ है सबने. यस, रेजा रोच. स्टीम इंजन इन्वेंटेड बाय, बोलिए. चलें, जेम्स वॉट. चलें आगे चलें. चलो छोड़े, पहले स्टीम इंजन आया, उसके बाद उसे इलेक्ट्रीफाइड किया गया. आज जितनी रेलवेज हैं, पहले कोल पे चलती थी, आज वो इलेक्ट्रीफाइड कर दी गई हैं. मॉडर्नाइजेशन हुई थ्रू टेक्नोलॉजी, चेंजेस आए. व्हेन मेन इट गेन द एजुकेशन एंड द टेक्नोलॉजी, इट स्टार्टेड टू यूज आवर नेचुरल रिसोर्सेज टू ऑब्टेन मैक्सिमम फ्रॉम द नेचुरल रिसोर्सेज. पहले एक ही सोर्स था, हाइड्रल पावर स्टेशन, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी इन विच द वॉटर यूज फॉर जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. आज वराइटी ऑफ आर रिसोर्सेस आर देयर थ्रू विच वी कैन जनरेट इलेक्ट्रिसिटी. टाइडल एनर्जी, जियो थर्मल एनर्जी, विंड एनर्जी, सोलर एनर्जी. द लार्जेस्ट सोलर पैनल लोकेटेड इन इंडिया एट विच प्लेस, तो एक हिंट देता हूं, इसके ऊपर एक मूवी बनी हुई है, अजय देवगन स्टारर. हम मूवीज बहुत देखते हैं, फिर याद होगा आपको. नहीं, वन मोर हिंट, दैट प्लेस वॉज द एपिसेंटर ऑफ अ अर्थक्वेक इन 2001. एक और एग्जाम, चलो मैं डेट एग्जैक्ट बता देता हूं और हेल्प कर रहा हूं आपकी. 26th ऑफ जनवरी, रिपब्लिक डे परेड हो रही थी उस दिन, जिस दिन अर्थक्वेक आया था. देयर एपिसेंटर, इट वॉज लोकेटेड एट दैट प्लेस इन गुजरात. लो आंसर ही दे रही है आपको, गुजरात में. जगह का नाम बता दो, मूवी बन चुकी है इसके ऊपर.
तो मैं आंसर ही दे रहा हूं, नाम है उस प्लेस का। नो ऑनलाइन स्टूडेंट्स, ऑफलाइन विड्रॉल देयर राइट्स, ऑनलाइन एनीबडी, नोबडी। भुज, भुज, बी एच यू जे, भुज। भुज में इंडिया का सबसे बड़ा सोलर पैनल लगा हुआ है, उसके बाद सेकेंड शिरडी में लगा हुआ है, थर्ड ब्यास में लगा हुआ है। आपके पास जलंधर के पास ब्यास राधा स्वामी है ना, वहां पे है सोलर पैनल वेयर द इंसुलेशन हैज कन्वर्टेड इनटू द इलेक्ट्रिसिटी एज ए इलेक्ट्रिसिटी। सो जियो थर्मल एनर्जी, विंड एनर्जी, वाटर एनर्जी अर्लियर यूज, नाउ एज अ थर्मल एनर्जी विद द यूज ऑफ अ कोल जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। वो तो हाइडल पास स्टेशन है ना, थर्मल यूज जो आपके घर में बिजली आ रही है। पंजाब में जो इलेक्ट्रिसिटी है 70% हैज गिवन बाय द थर्मल पावर स्टेशंस। आप बता सकते हैं आप पंजाब में रह रहे हैं कितने थर्मल पावर स्टेशंस हैं पंजाब में? तीन है, जगह बता दो कौन कौन सी हैं। एक पहले था बठिंडा, वो बंद हो गया अभी, उसके अलावा तीन और हैं। गोविंदवाल, वन इन गोविंदवाल, इट्स अ गोविंद सागर। एनीवेयर सेकंड राजपुरा, थैंक यू रेजा, थैंक यू राजपुरा। एंड थर्ड रोपड़, राजपुरा रोपड़ एंड गोविंदवाल थर्मल पावर स्टेशंस वेयर विद द हेल्प ऑफ अ कोल वी कैन जनरेट, वी जनरेट इलेक्ट्रिसिटी। अब कोल एक ऑप्शन है हमारे पास, और भी ऑप्शंस खुल गए हैं। इन पंजाब इज नोन फॉर द एग्रीकल्चर क्रॉप्स, आफ्टर अ हार्वेस्टिंग ऑफ अ क्रॉप अ लार्ज नंबर ऑफ हस्क इज रिमेन्स, दैट हस्क इज बर्न्ड इन अ थर्मल पावर स्टेशंस फॉर जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। ठीक है ना, जो प्रॉब्लम थी एग्रीकल्चर के अंदर, दिस इज एज द कंस्ट्रक्टिव इन वे यूटिलाइज बाय द ह्यूमन रिसोर्स थ्रू टेक्नोलॉजी। जो पहले वेस्ट होता था, खेतों पे जलाया जाता था, जब हस्क इट वॉज बर्न इन एग्रीकल्चर फील्ड्स, इट ऑल्सो रिजल्टेड एज अ डेथ ऑफ अ लार्ज नंबर ऑफ सच बैक्टीरियाज और इंसेक्ट्स विच आर द एसेंशियल फॉर एग्रीकल्चर विच इंक्रीजेस द फर्टिलिटी लाइक अर्थवर्म्स। हाँ जी, चले आगे टेक्नोलॉजी के लिए। Now the third, education. What it means education? Means a person which is aware how to use the technology is educated. That person is educated. जिसको technology use करनी नहीं आती, technology use करनी नहीं आती, वो uneducated हुआ। हाँ, मैं आपके अकॉर्डिंगली करूं, दिव्यांशी के अकॉर्डिंगली एजुकेशन क्या, बिकॉज शी इज अ पार्ट ऑफ द स्कूल एजुकेशन सिंस लास्ट 12 इयर्स। आपके अकॉर्डिंगली क्या है, अपनी ओर से बताना। जिसके पास नॉलेज है, आपके पास नॉलेज है, यस और नो है? चलो ठीक है, यस वंशिका, एजुकेशन इज टू गेन नॉलेज, ओके दैट्स इट, ओके नेक्स्ट दिव्या। One question to you, you are a consumer. Consumer is a person when it has paid the money to earn any kind of goods or services. जब आप कोई सामान खरीदते हो, पैसा देते हो, ठीक है, या सर्विस लेने के लिए पैसा देते हो, then you are becomes as a consumer. If your rights are violated, consumer rights are violated, now where you can go? Very good, she is aware, properly aware, she is educated. So next, your opinion regarding education. That's it. You are having the knowledge about the which field, which subject. बोलिए, हम उससे related पूछेंगे, उस level तक पूछेंगे, क्योंकि you are in a 9th standard. Yes. Wait. She is responsible for herself, like as a razor responsible for herself. Don't instruct to her. Yes. Your knowledge in which field, which subject? बहुत अच्छी नॉलेज है आपकी, आपका फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है? बिकॉज यू आर ऑल्सो स्पेंडिंग द 12 इयर्स एज इक्विवेलेंट टू दिव्यांशी इन अ स्कूल एजुकेशन। कोई सब्जेक्ट बना होगा जो फेवरेट है आपका, हर बच्चे का होता है, कुछ फेवरेट होता है, स्पोर्ट्स, हॉबीज, कुछ भी बताओ, मैं उससे रिलेटेड ही पूछूंगा, बाहर नहीं जाऊंगा, 9th स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंगली पूछूंगा। स्पोर्ट्स में है इंटरेस्ट? है,
ओलंपिक्स चल रहे हैं अभी, टोक्यो में ओलंपिक्स चल रहे हैं. माय क्वेश्चन इज विच कंट्री इट विल होस्ट द विंटर ओलंपिक्स इन 2022. योर नेम, आर यू आरजू? हाउ मेनी आरजूस आर सिटिंग हियर? ओनली वन इज देयर. देन आरजू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर आंसर. आरजू, जो रिसेंट पूछा, मैं कुछ बैक भी नहीं जा रहा हूं. नहीं तो आप कहोगे नहीं सर आपने 50 ईयर्स बैक पूछ लिया. लाउडर. इंडिया, कोई सुना है कहीं पर स्टेडियम बना है अभी तक? अगस्त इज गोइंग ऑन, 4 months आर रिमेनिंग. जनवरी 2022 में ओलंपिक्स होंगे, कहीं स्टेडियम नहीं बना. स्टेडियम बने को 1.5-2 साल लग जाते, 3 साल लग जाते. आज इज रियली एज अ